So our question is panelists with Bojo. Sarvagnya got a cash prize by winning a hackathon. So he decided to go shopping in a mall with his GF. But he is very concerned because his GF spends a lot. So help Sarvagnya minimize the total price spent in a shopping mall. So there are N items in the mall. So here we have N items. And the prices of these N items are denoted by AI, where AI denotes the ith price of the ith item. So, hum logo N items diya hai and we have prices of these items as A1, A2, dot dot till AN. Sarvagnya decides to buy all the items. Abhi Sarvagnya ko sab items buy karne hai and we are provided with the price ka array. So, what you think should be the total amount spent by Sarvagnya to buy all the items? It should be summation of these values, right? Summation, I mean, A1 plus A2 up till AN gives the total amount spent by Sarvagnya at this point. But he has K coupons of price X. So, हमारे पास है K coupons and each coupon is of price X. इसका मतलब, on applying एक coupon, X amount का डिस्काउंट हमें मिल जाएगा, मतलब X रुपीस का डिस्काउंट मिल जाएगा हमें. Also, the question states that one coupon cannot be used on more than one item. So, अगर हमारे पास एक coupon है, जिसका price is given is 3. And suppose हम लोग के पास price आ रहे हैं of 5 elements, जिसका prices are 1, 1, 1, 2, 1. अब ये एक कूपन को मैं इन तीनों आइटम्स पे अप्लाई नहीं कर सकती. आई कैन अप्लाई इट ओनली वन ऑफ दीज आइटम्स. सो आई कैन डिवाइड अ कूपन बिटवीन द आइटम्स. एक कूपन एक ही आइटम पे अप्लाई कर सकते हैं, बट ही कैन यूज एनी नंबर ऑफ कूपन्स, पॉसिबली जीरो, ऑन द सेम आइटम. इसका मतलब अगर मेरे पास 3 कूपन्स है ऑफ रुपीज 2 एंड मेरे पास एक आइटम, दो आइटम्स है of rupees 10 and 1. So, मैं ये तीनों coupons को first item पे apply कर सकती हूँ. मतलब मैं एक item के लिए ज़्यादा coupons, एक से ज़्यादा coupons use कर सकती हूँ. Okay, so the question, further the question says कि why is the minimum price on which the coupon can be applied? So, coupons को apply करने के लिए criteria is, हम लोग को y का value दिया रहेगा और हम इसको उसी आइटम पे अप्लाई कर सकते हैं जिसका प्राइस इज ग्रेटर देन वाई. सो सपोज इस क्वेश्चन के लिए माय वाई का वैल्यू इज 5. सो इट कैन बी अप्लाइड ऑन दिस फर्स्ट आइटम, राइट? बिकॉज दिस 10 इज ग्रेटर देन 5. बट आई कांट अप्लाई माय कूपन ऑन द सेकेंड आइटम बिकॉज उसका जो वैल्यू है वो 5 से कम है. सो मैं उस पर अप्लाई नहीं कर सकती कूपन. सो दिस इज द क्राइटेरिया फॉर अप्लाइंग अ कूपन. Further, it states ki if any item has price, okay, this is done, okay. So if you have any item price less than Y, so no coupons can be applied to it. So we have to purchase the item at the same price. So matlab isko one, isko second element ko 1 rupees ke liye purchase karna hi padega. Ispe coupon apply nahi kar sakte. Also, we have a condition for the items with price greater than Y, which states that he can buy the item with a of I minus m times x and y. Iska max leke we have to determine the price of item. Now what does this mean? Agar main ye first item pe ek bar coupon apply karti to 8 hua, then second coupon apply karne pe the price drop to 6, third coupon apply karne pe the price drop to 4. Now at this point mere teenon coupons exhaust ho chuke hain and also the prices drop to 4, which is less than 5. Idhar tak to it was greater than 5, but at this point it has dropped to a point less than 5. Ab since this, agar mere paas 4 coupons hote to bhi na, main isko is pe apply nahi kar sakti because it is less than y, and we have already stated that the coupon can be applied only if the price of item is greater than y. So is pe coupon apply nahi kar sakte even if we had 4 or more coupons. So बट अगर हम प्राइस का, अभी आइटम्स का प्राइस कितना, इसका प्राइस अगर डिटरमाइन करेंगे तो 10 माइनस थ्राइस ऑफ टू विच कम्स आउट टू बी 4 एंड 5, इसका मैक्स कम्स आउट टू बी 5. अभी ये क्यों किया?
दिस मीन्स कि अगर हम प्राइस कोई भी आइटम पे कूपन अप्लाई भी कर रहे हैं ना, उसका प्राइस हम वाई से कम नहीं कर सकते, वाई से कम नहीं कर सकते मतलब उसका प्राइस कांट बी ड्रॉप टू अ वैल्यू लेस देन फाइव, लेस देन द वैल्यू ऑफ फाइव। सो अगर हमारे पास इनफाइनिट सप्लाई हुआ कूपन्स का, तो भी आइटम्स का प्राइस वी कैन ड्रॉप ओनली अप टू द वैल्यू ऑफ फाइव, उससे नीचे उसका वैल्यू नहीं जाएगा। सो द इनपुट फॉर्मेट गिवन इज, फर्स्ट लाइन में वी हैव द नंबर ऑफ टेस्ट केसेस, एंड देन सेकेंड लाइन एन के एक्स एंड वाई, एंड द फॉलोइंग लाइन इज द प्राइस एल। फ्रॉम द क्वेश्चन वी कैन कंक्लूड कि वी हैव बीन गिवन टू टाइप्स ऑफ डिस्काउंट, वन इज फॉर द आइटम्स जिसका प्राइस इज ग्रेटर देन एक्स, ग्रेटर देन और इक्वल टू एक्स प्लस वाई, एंड सेकेंड फॉर द आइटम्स जिसका प्राइस रेंज इज बिटवीन जीरो एंड एक्स प्लस वाई। अब फर्स्ट टाइप ऑफ डिस्काउंट में क्या होगा, द आइटम का प्राइस ना चेंजेस टू ए माइनस एक्स, मतलब इट विल ड्रॉप बाई अमाउंट एक्स। एंड सेकेंड डिस्काउंट से क्या होगा, द प्राइस विल चेंज टू वाई, ए से डायरेक्टली वाई हो जाएगा एंड द अमाउंट ड्रॉप्स बाई ए माइनस वाई। सो जो फर्स्ट डिस्काउंट है ना, पहले वो अप्लाई करेंगे एज मच एज पॉसिबल, मतलब जितने कूपन्स है एंड डिपेंडिंग ऑन द प्राइस एरे हम लोग फर्स्ट डिस्काउंट अप्लाई करेंगे। एंड अगर वी आर स्टिल लेफ्ट इवन आफ्टर अप्लाइंग, मतलब पॉसिबिलिटी खत्म हो जाती है अगर फर्स्ट डिस्काउंट अप्लाई करने की, मतलब ये क्राइटेरिया अगर खत्म हो जाता है हर एक आइटम के लिए, सो वॉट वी कैन डू इज वी कैन गो फॉर द सेकेंड टाइप ऑफ डिस्काउंट इफ यू आर स्टिल लेफ्ट विद द कूपन। सो ये अप्लाई करेंगे एंड देन लाइक इसमें क्या होगा, वी कैन डिक्रीज बाई ए माइनस वाई डिपेंडिंग ऑन द नंबर ऑफ कूपन। नाउ अगर वी कंसिडर द फर्स्ट टाइप ऑफ डिस्काउंट, सिंस द वैल्यू इज ग्रेटर देन एक्स, ग्रेटर देन इक्वल टू एक्स प्लस वाई, सो वाई एज वी हैव डिस्कस फॉर आइटम्स जिसका वाई से वैल्यू बड़ा है, वी हैव बीन ऑलरेडी डिस्कस्ड कि वाई विल एक्ट एज अ लोअर लिमिट, मतलब उससे नीचे ड्रॉप नहीं होगा प्राइस। सो पहले उसको सब्ट्रैक्ट करेंगे जो आइटम का प्राइस है, एंड वी विल देन डिवाइडेड बाय द प्राइस ऑफ द कूपन। सो इसका जो फ्लोर का वैल्यू होगा दैट विल गिव अस द नंबर ऑफ कूपन्स रिक्वायर्ड फॉर द आइथ आइटम, ठीक है। सो व्हाट वी विल डू एज अ हर एक आइटम के लिए चेक करने का कि कितने कूपन्स रिक्वायर्ड है, एंड इसका समेशन एंड जो कितने हम लोग को कूपन प्रोवाइडेड है, के कूपन प्रोवाइडेड है, उसका समेशन का जो भी मिनिमम वैल्यू आएगा दैट इज आर एम, विच डिनोट्स द मिनिमम, मतलब द नंबर ऑफ कूपन वी रिक्वायर फॉर द फर्स्ट टाइप ऑफ डिस्काउंट। सो पहले तो वी हैव नंबर ऑफ टेस्ट केसेस, सो वो इनपुट लेंगे एंड देन we will iterate through our function through our code t times. Also we have I have defined l long long as ll, so n k x and y here second line mein, so of each test case wo lenge k x and y, and now we have a price array, so of ll type jiska size is n for n items, int n price of ith item. So here till here we are done with the input wala part. अभी फर्स्ट वी नीड टू अप्लाई फर्स्ट डिस्काउंट, जो फर्स्ट टाइप ऑफ डिस्काउंट था अपना, टू द आइटम्स जिसका प्राइस इज एक्स प्लस वाई से ग्रेटर, सॉरी एक्स प्लस वाई से ग्रेटर जिसका प्राइस होगा, प्राइस ऑफ आई इज ग्रेटर देन इक्वल टू एक्स प्लस वाई, उसके लिए हम लोग फर्स्ट टाइप ऑफ डिस्काउंट यूज करेंगे। So first we need to iterate throughout our array.
सो हम क्या करेंगे, पहले आइट्रेट करेंगे थ्रू आउट आवर प्राइस एरे। अब वी नीड टू चेक कि जो प्राइस ऑफ आइथ आइटम है इज इट ग्रेटर देन इक्वल टू द वैल्यू ऑफ एक्स प्लस वाई। सो अगर ये ट्रू होता है, ये कंडीशन जो हमने इधर प्रोवाइड किया है, अगर ये ट्रू होता है तो देन व्हाट वी कैन डू इज लाइक, अभी सपोज तुम्हारे पास एक आइटम है जिसका प्राइस इज ग्रेटर देन एक्स प्लस वाई, तो हमने जैसे डिस्कस किया था उसका जो नंबर ऑफ कूपन्स वी कैन अप्लाई ऑन दैट आइटम, उसको कैसे कंप्यूट करेंगे, प्राइस को डिक्रीज करेंगे विद द लोअर लिमिट विच इज वाई, एंड दिस एज अ होल विल बी डिवाइडेड बाई द प्राइस ऑफ कूपन डिवाइडेड बाई एक्स, एंड इसको स्टोर करेंगे एक न्यू वेरिएबल में, लेट से नंबर ऑफ कूपन। ओके, नंबर ऑफ कूपन, सो दिस गिव्स द नंबर ऑफ कूपन ऑन द आइथ आइटम जो हम लोग अप्लाई कर सकते हैं। अब इसमें वी हैव टू केसेस, सपोज अभी जो कूपन्स रिक्वायर्ड है आइथ ये के लिए, आइथ आइटम के लिए, विच इज स्टोर्ड इन नंबर ऑफ कूपन्स, या तो वो हमारे गिवन कूपन, मतलब जितना हम लोग को गिवन नंबर ऑफ कूपन्स है, या तो उससे ये लेस देन इक्वल टू हो सकता है, या तो उससे ग्रेटर हो सकता है। अगर इट्स लेस देन इक्वल टू द नंबर ऑफ कूपन्स वी आर प्रोवाइडेड, तो क्या कर सकते हैं हम लोग, डायरेक्टली के को डिक्रीमेंट कर सकते हैं बाय द नंबर ऑफ कूपन्स। ऑल्सो आफ्टर दिस जो हमारा प्राइस है रे, उससे भी हम लोग, उसमें भी हम लोग डायरेक्टली ये डिक्रीज कर सकते हैं दिस आइटम, सो मतलब इसका कूपन का अमाउंट। सो क्या करेंगे, प्राइस ऑफ आई से डिक्रीज करेंगे नंबर ऑफ कूपन्स, नंबर ऑफ कूपन्स टाइम्स ईच कूपन का जो प्राइस हमने पहले दिया था, विच इज नथिंग बट एक्स। अब दूसरा केस कैन बी, जो कूपन्स, जितना कूपन्स इसको रिक्वायर्ड है उतने कूपन्स शायद हमारे पास ना हो, सो उस केस में we can't decrease the price of items by number of coupons times x, so us case mein hamare paas jitna available coupons hai wo consider karenge, so kya karenge, price of I jo hai usko we'll decrease by k times of x, kyunki hamare paas sirf k coupons hi bache hai abhi, which is less than this number of coupons we require, सो उससे ही डिक्रीज कर सकते हैं, एंड उसको वी विल स्टोर इन प्राइस ऑफ आई। अब सिंस वी हैव एग्जॉस्टेड, अब ये कंडीशन ट्रू होगा, ये कंडीशन के बाद हमारे के कूपन्स जितने बचे थे वो भी खत्म हो जाएंगे, राइट, सो के विल बी इक्वल टू जीरो। सो उसके बाद कंप्यूट करने का कोई फायदा ही नहीं है, सो वी कैन ब्रेक द लूप, सो इससे बाहर आ सकते हैं। एंड नाउ इधर ये पॉइंट पे दो केसेस हो सकते हैं, या तो हमारा के का वैल्यू इज जीरो और इट इज ग्रेटर देन जीरो। इफ द के का वैल्यू इज जीरो देन सेकंड टाइप ऑफ डिस्काउंट कांट बी अप्लाइड, राइट, बट इफ इट इज ग्रेटर देन जीरो देन वी कैन अप्लाई द सेकंड टाइप ऑफ डिस्काउंट। सेकंड टाइप ऑफ डिस्काउंट क्या था कि वील जितने प्राइजेस बचे हैं अपने पास, जितने आइटम्स बचे हैं उनके प्राइसेस वी विल डिक्रीज टू वाई, सो इट मींस कि प्राइस का जितना भी प्राइस रहेगा, जो भी प्राइस एरे में रहेगा, जितने कूपन्स बचे उसके अकॉर्डिंग उतने आइटम्स का प्राइस को डायरेक्टली हम लोग वाई में कन्वर्ट कर सकते हैं, मतलब ड्रॉप टू वाई कर सकते हैं। सो द प्राइसेस आर ड्रॉप्ड टू वाई फॉर डिस्काउंट टू,
Okay, so second discount, the prices are dropped to Y, which means the prices will decrease by price of I minus Y. So, इस अमाउंट से डिक्रीज करने को इसको हमें मैक्सिमम करना है. सो हम क्या करेंगे, पहले हम लोग का जो प्राइस एरे है, अभी करंटली जो प्राइस एरे है उसको वी विल सॉर्ट. सो वी कैन यूज STL का सॉर्ट फंक्शन फॉर सॉर्टिंग द प्राइस एरे. सो प्राइस, आई एम सॉरी, प्राइस ऑफ प्राइस कॉमा प्राइस plus the size of price array which is n. So this is the pointer to the first element and this is the pointer to the last element and it will sort ye do pointers ke beech ka elements. So here the price array has been sorted and this is iska jo time complexity, it's o log of n, o n log of log n. You can too use bubble sort उससे और इंसर्शन सॉर्ट, उससे एन स्क्वायर होगा टाइम कॉम्प्लेक्सिटी, बट वो भी यूज कर सकते हैं, बट दिस विल रिड्यूस योर टाइम कॉम्प्लेक्सिटी टू एन ऑफ लॉग एन. सो दिस इज प्रेफर्ड. ये सीपी के लिए मोस्ट ऑफ द टाइम यू कैन यूज दिस सॉर्ट फंक्शन फॉर सॉर्टिंग योर एरे. अब एज आई सेड, प्राइस विल बी डिक्रीज बाई दिस अमाउंट, राइट? सो अगर ज़्यादा से ज़्यादा प्राइस को कम करना है, सो इसको मैक्सिमाइज करना है हम लोग को. बेसिकली इसको मैक्सिमाइज करने के लिए ये मैक्सिमम होना चाहिए. सो अभी सिंस वी हैव सॉर्टेड इट इन इंक्रीजिंग ऑर्डर, वी विल आइट्रेट अपना जो प्राइस है रहे पीछे से. सो व्हाट वी कैन डू, बिफोर दैट वी नीड टू चेक दिस कंडीशन कि हमारे पास कूपन्स है भी या नहीं. इफ द नंबर ऑफ कूपन्स इज ग्रेटर देन जीरो, देन वी कैन iterate it from the last element till we reach to zero. Each time we will decrement the value of i. अब क्या करना है, जो प्राइस एरे है गिवन है प्राइस ऑफ i, उसका मिनिमम लेना है. अभी मिनिमम विल, मिनिमम कैसे होगा कि या तो वी विल डिक्रीज इट बाय वाई, सो प्राइस ऑफ आई होगा या फिर वाई. अभी ऐसा भी तो हो सकता है कि जो आइटम अपने पास है उसका प्राइस इज ऑलरेडी लेस देन वाई, तो उस केस में वी कांट अप्लाई द सेकेंड डिस्काउंट भी उस पे, राइट? सो इस केस में व्हाट वी कैन डू इज ये अप्लाई करेंगे एंड वी विल डिक्रीमेंट द वैल्यू ऑफ के. अब नंबर ऑफ कूपन अभी कभी भी जीरो होता है किसी भी पॉइंट ऑफ टाइम पे, तो वी विल डायरेक्टली ब्रेक फ्रॉम दिस लूप, ठीक है? सो क्या होगा, इस लूप से बाहर आ जाएंगे. अब वी नीड टू कंप्यूट आर फाइनल रिजल्ट विच इज द प्राइस, टोटल अमाउंट विच इज स्टोर्ड इन द प्राइस एरे. सो व्हाट वी कैन डू इज we can use accumulate function. So accumulate, what accumulate does is, isko start first iterator do, first iterator which is our price array ka starting and then price array ka jo last iterator, jise sort function mein kiya tha, beginning and to the pointer to the last element, wo dena. एंड वन मोर वेरिएबल जो मैंने ऐसा आंसर एज आंसर जीरो उसको कंप्यूट की है. अब ये क्या करेगा, इन एलिमेंट्स का समेशन प्लस ये भी ऐड कर देगा, बट ये जीरो है. सो दिस विल रिटर्न जो प्राइस एरे का समेशन है वो, एंड वी आर डन. सो वी विल ट्राई टू रन दिस. So first we require जो given है वो ही, we can run 7 3 and this is 8 2 10 5 13
ओके सो दिस फर्स्ट वाले का आंसर आ गया विच इज 16 एंड सेकेंड इज 5072 एंड प्राइस आर इज 8 2 10 5 30 एंड इसका वैल्यू इज 10. सो वी आर डन विद आर कोडिंग का पार्ट.